स्वामी जी, सीजनल एलर्जी और स्लीप एपनिया दोनों यदि अगर साथ हो किसी के शरीर में ये दोनों परेशानी एक साथ चल रही हो तो इलाज और लाइफस्टाइल मैनेजमेंट का सही क्रम क्या होना चाहिए? किस तरीके का सोना उठना खान पान होना चाहिए? और जो आप कहते हैं कि एलोपैथिक दवाइयों के ऊपर निर्भर नहीं होना है, आयुर्वेदिक उपाय अपनाने हैं, तो फिर वो क्या करना चाहिए? और योगाभ्यास तो बस अब पसीना बहाना शुरू करते हैं जो। चलिए तो देखो, सिंथेटिक दवाओं का बहिष्कार, हमारे अंकित बालक है, खुद चार्टर्ड अकाउंटेंट है, और देखो ये और ये, अब ये दो तो सबके लिए जरूरी है, सिद्धकोणासन, चक्रासन, अर्धरासन, पादवृत्तासन, द्विचक्रिकासन। और फिर देखो जो दंड बैठक कर पाएंगे उनसे तो पूरा करा देंगे, बाकी कम से कम 5-7 अभ्यास तो हम रोज करा देते हैं, जिससे कि पूरा शरीर ऊर्जा से आप्लावित हो जाए। तो जिनसे अधिक नहीं हो पाता इतना, और फिर जो अधिक नहीं कर पाते हैं तो बटरफ्लाई और स्कंध संचालन तो सबसे करा देते हैं। रही बात, देखो चाहे वो सीजनल बीमारियां हैं, चाहे वो लाइफस्टाइल डिजीज हैं, चाहे वो जेनेटिक डिजीज हैं, चाहे बैक्टीरियल वायरल फंगल डिजीज हैं, किसी भी कारण से रोग तभी आते हैं जब हम योग विमुख हो जाते हैं। विमुख राम सुख पावन कोई, विमुख योग सुख, विमुख वेद सुख पावन कोई। सुख, स्वास्थ्य, समृद्धि, शांति, सफलता, विजय, प्रसन्नता, आनंद जीवन में चाहिए तो फिर एक बार तो पूरे उत्साह के साथ अब देखो ऐसे करना पड़ेगा। और ये जो सिंथेटिक दवाएं, देखो तुम अभ्यास करके ऐसे करो, ऐसे 10-20 बार करो, फिर ये 10-20 बार करो, और जो कर सके हमारे साथ, एक तो ये है ऐसे पूरे शरीर को करने के लिए थोड़ा प्रैक्टिस रिक्वायर्ड है। हमने आपको एकदम स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना शुरू किया। हमारी गाड़ी में ब्रेक लग गया, हमारा सिलेबस अचानक से आपने कठिन कर दिया। तो अब ये करो, ये है, इसको बोलते हैं हनुमान दंड। ये ऐसे होले होले, और फिर जिनको तेजी से करना है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। स्वामी जी आज ये करके देख ही लेते हैं, थोड़ा इतना जोर से होगा, देखो ईशा जो करो करो। आइए अच्छा, मैदान योग में पार्श्वदंड ऐसे, फिर धीरे धीरे चक्र दंड भी हो जाएगा, वृश्चिक दंड भी हो जाएगा। ऐसे शरीर को जितना साधेंगे सध जाएगा। और ऐसे ये, और पलट दंड भी धीरे धीरे, कई दिन हो गए थे आपने याद दिला दी, तो हमने भी सोचा कहीं हम ही ना भूल जाए, इसलिए खुद ही कर लेते हैं। बस बस जरूरी है कि कितनी बार करना है? 100 बार। कितनी बार? 100 बार। चलो करो ऐसे। कुछ तो 100 बार बोल तो रहे कम से कम, कुछ तो बोल भी नहीं रहे कि करना ना पड़ जाए। ये तो हो जाएगा। और अब तो सूरज की धूप आ गई है, सूरज की धूप में करोगे तो सूर्य की भांति तेजस्वी भी रहोगे। विटामिन डी, B12, कैल्शियम, आयरन, ओमेगा, कोलेजन, किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी। सामान्य आहार लिया और सूर्य उपासना की तो सारे न्यूट्रिशंस और माइक्रो न्यूट्रिशंस भी मिल जाते हैं अपने आप शरीर को। स्वामी जी, सूर्य की किरणों ऊष्मा से हम तेजस्वी हो जाते। जी मेरी बहन।